Good morning students, welcome back to our class. In our previous class we have started chapter number 8. So now we will start from activity 8.3. Blow the balloons. Take two balloons of approximately equal size. दो balloon लेने आपको equal size के. Put a little water into the balloons. उनमें थोड़ा सा पानी भरना है. Blow up both the balloons and tie each other to a string. अब दोनों बलून आपको फुलाना है और उनको एक धागे से बांध देना है, जैसे कि इसमें बांध रखा है, एक धागे से उसको बांध देना है. हैंग द बलून्स 8 to 10 सेंटीमीटर अपार्ट ऑन अ साइकिल स्पोक और अ स्टिक. आपको साइकिल का स्पोक है या फिर एक स्टिक पे आपको 8 to 10 सेंटीमीटर दूर उससे बांध देना है. ब्लो इट इन द स्पेस बिटवीन द बलून. अब आपको बीच में उन बलून्स के बीच में आपको ब्लो करना है, हवा देना है. व्हाट डू यू एक्सपेक्ट. अब तो आप क्या फील करोगे कि आप देखते हो उस टाइम पे व्हाट हैपन्स क्या होता है. अब आपको ये अलग अलग जगह ट्राई करना है. एक्टिविटी 8.4. कैन यू ब्लो एंड लिफ्ट. क्या आप ब्लो करके किसी चीज़ को लिफ्ट कर सकते हो. होल्ड अ स्ट्रिप ऑफ पेपर. एक पेपर की स्ट्रिप आपको लेनी है 20 सेंटीमीटर लॉन्ग एंड 3 सेंटीमीटर वाइड. कितनी बड़ी लेनी है आपको. 20 सेंटीमीटर लॉन्ग लेनी है और 3 सेंटीमीटर वाइड लेनी है. बिटवीन योर थंब एंड फोर फिंगर एज शोन इन द फिगर 8.5. इसमें आपको दिखा रखा है ऐसे वो आपको अपनी फोर फिंगर और थंब के बीच में पकड़ लेनी है. नाउ ब्लो ओवर द पेपर. अब आपको पेपर पे आपको ब्लो करना शुरू करना है. पहेली थिंक्स दैट द स्ट्रिप विल बी लिफ्टेड अप. पहेली को क्या लगा कि जो स्ट्रिप है पेपर की स्ट्रिप वो उठ जाएगी. बट बोजो थिंक्स दैट द स्ट्रिप विल बैंड डाउन. और बोजो को क्या लगता है कि वो स्ट्रिप जो होगी वो नीचे झुक जाएगी. व्हाट डू यू थिंक विल हैपन द पेपर. अब आप बताओ आपको क्या लगता है क्या होगा इससे. आप ट्राई करके देखना इन एक्टिविटीज़ को. व्हाट द ऑब्जर्वेशन अलॉन्ग द लाइन्स यू थॉट. डू यू गेट द फीलिंग दैट द इंक्रीज विंड स्पीड इज़ अकम्पनीड बाय रिड्यूस एयर प्रेशर. तो आपको इन सारी एक्टिविटीज़ से क्या लगता है कि जो विंड जो होती है वो अपने आसपास के प्रेशर को डिक्रीज़ करती है. तो ये हमने पहले भी चेक किया था कि जो विंड होती है, अगर विंड बहुत तेज़ स्पीड में अगर चल रही है तो उसके आसपास की चीज़ों का प्रेशर कम होता है और वो चीज़ें उसके साथ विंड के साथ में उड़ने लगती हैं. व्हेन वी ब्लो इनटू द माउथ ऑफ द बॉटल. जब हमने एक बॉटल वाला एक्सपेरिमेंट किया था, उसमें जब हमने उसके बॉटल के माउथ में जब हमने ब्लो किया था, द एयर नियर द माउथ हैज़ हायर स्पीड. तो हमारे ब्लो करने से क्या हुआ, जो उसके बॉटल के माउथ की जो स्पीड थी, एयर की स्पीड थी, वो ज़्यादा हो गई. दिस डिक्रीजेज द प्रेशर देयर. वहाँ से तो उसकी वजह से क्या हुआ, मुंह के जो बॉटल का माउथ था वहाँ की जो एयर की स्पीड थी वो बढ़ गई, तो वहाँ का जो एयर प्रेशर था वो डिक्रीज़ हो गया. द एयर प्रेशर इनसाइड द बॉटल इज़ हायर देन नियर द माउथ. तो हमने जब विंड की स्पीड को बढ़ाया बॉटल के माउथ की, तो वहाँ का एयर प्रेशर कम हो गया. उसका एयर प्रेशर कम हुआ तो बॉटल के अंदर का एयर प्रेशर उससे ज़्यादा हो गया था. द एयर इनसाइड द बॉटल पुश द बॉल आउट. तो उसकी वजह से क्या हुआ, जो उस एयर प्रेशर की वजह से जो बॉटल के माउथ पे आपने बॉल रखी थी, उसने क्या किया, बॉल को बाहर की तरफ पुश कर दिया. इन एक्टिविटी 8.3 यू सॉ दैट व्हेन यू ब्लो बिटवीन द बलून्स. जब आपने बलून्स के बीच में जब आपने ब्लो किया, दे मूव टूवर्ड्स ईच अदर. तो वो एक दूसरे के पास ब्लो कर उड़ने लगे थे. हाउ कुड दिस हैपन. ये कैसे हुआ. दिस कुड हैपन इफ़ द प्रेशर ऑफ एयर बिटवीन द बलून वर सम हाउ रिड्यूस. ये कैसे होगा, तभी होगा जब जो एयर का प्रेशर है बलून्स के बीच में वो कम होगा. एयर का प्रेशर कम कब होगा, जब हमने ब्लो किया था तो विंड का प्रेशर बढ़ा था तो एयर प्रेशर कम हो गया. द प्रेशर आउटसाइड द बलून वुड देन पुश देम टुवर्ड ईच अदर. तो अगर उनके बीच का प्रेशर कम होगा एयर का, तो बाहर का प्रेशर तो ज़्यादा होगा, तो उसकी वजह से वो बाहर के प्रेशर ने उन बलून्स को एक दूसरे के पास में उनको पुश कर दिया. इन एक्टिविटी 8.4 यू सॉ दैट व्हेन यू ब्लू ओवर द पेपर स्ट्रिप. 8.4 में आपने देखा कि जब आपने पेपर की स्ट्रिप को आपने ब्लो किया, इट वेंट अपवर्ड. तो वो ऊपर की तरफ उठी. Again, this could happen if blowing the paper reduces air pressure above the strip.
और ये कैसे होगा, जब एयर वहाँ पे आप जब ब्लोइंग एयर जब करोगे, आप मुंह से एयर जब वहाँ पे ब्लो करोगे तो वो क्या करेगा, वहाँ का एयर प्रेशर को कम कर देगा। इस वजह से वो पेपर स्ट्रिप ऊपर की तरफ उठ गई। वी सी दैट द इंक्रीज्ड विंड स्पीड इज़ इंडीड अकम्पनीड बाय अ रिड्यूस एयर प्रेशर। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि जब विंड की स्पीड बढ़ती है तो उसकी वजह से जो आसपास की चीज़ों का एयर प्रेशर होता है वो कम होता है और उसकी वजह से वो चीज़ें उड़ने लगती हैं। कैन यू इमेजिन वॉट वुड हैपन इफ़ हाई स्पीड विंड ब्लू ओवर द रूफ्स ऑफ बिल्डिंग। अब आप बताओ कि क्या होगा कि अगर हाई स्पीड विंड अगर चल रही है रूफ की बिल्डिंग, जो बिल्डिंग की रूफ होती है, बिल्डिंग की छत पे अगर हाई स्पीड विंड है तब क्या होगा, इफ़ द रूफ्स वर वीक, अगर रूफ्स कमज़ोर होंगी, दे कुड बी लिफ्टेड एंड ब्लोन अवे, तो वो हवा के साथ में उठ जाएंगी और वो उड़ जाएंगी। क्यों उड़ेंगी, क्योंकि वहाँ पे विंड बहुत तेज़ चल रही है, तो विंड की स्पीड क्या है, हाई है। विंड की स्पीड हाई है तो जो उनकी रूफ़ पे एयर प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। रूफ़ का एयर प्रेशर कम हो गया लेकिन बिल्डिंग में नीचे का तो एयर प्रेशर ज़्यादा है ना, तो वो इसे ऊपर की तरफ पुश कर देंगे, वो एयर प्रेशर उसको ऊपर की तरफ पुश करेगा और वो ऊपर की तरफ उठ के उड़ जाएगा विंड के साथ में। इफ़ यू हैव एनी सच एक्सपीरियंस शेयर इट विद योर फ्रेंड्स। अगर आपके पास ऐसा कोई एक्सपीरियंस है तो अपने फ्रेंड्स से शेयर करना। लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ विंड आर प्रोड्यूस। अब देखते हैं कि विंड कैसे प्रोड्यूस होती हैं। हाउ दे ब्रिंग रेन, उनसे बारिश कैसे होती है, एंड हाउ दे कैन बी डिस्ट्रक्टिव समटाइम, और वो कभी कभी डिस्ट्रक्टिव क्यों हो जाती हैं। यू ऑलरेडी नो दैट व्हेन एयर मूव्स इज़ कॉल्ड विंड। आपको पता है कि जब एयर मूव करती है तो वो क्या कहलाती है, विंड। नॉर्मली एयर तो हर जगह है, हर जगह एयर होती ही होती है, लेकिन जब वो एयर मूव करना शुरू कर दे तो वो क्या बन जाती है, विंड। एयर मूव्स फ्रॉम द रीजन वेयर एयर प्रेशर इज़ हाई टू द रीजन वेयर द एयर प्रेशर इज़ लो। तो एयर मूव कहाँ से करती है, जहाँ पे एयर प्रेशर ज़्यादा होता है, ज़्यादा एयर प्रेशर की तरफ से वो मूव करना शुरू करती है कम एयर प्रेशर की तरफ। तो जो एयर होती है वो उस जिस जगह पे एयर प्रेशर ज़्यादा होता है वहाँ से कम एयर प्रेशर वाली जगह की तरफ मूव करती है। द ग्रेटर द डिफरेंस इन प्रेशर, तो इनके जो प्रेशर एयर प्रेशर के बीच में जितना डिफरेंस आएगा, द फास्टर द एयर मूव्स, उतना ही एयर ज़्यादा तेज़ी से मूव करेगी। तो एयर ने कहाँ से मूव करना शुरू किया, उस जगह से जहाँ एयर प्रेशर ज़्यादा था वहाँ से मूव करना शुरू किया, और कहाँ पे पहुँची वो, जहाँ से एयर प्रेशर कम था। तो जितना ज़्यादा डिफरेंस आएगा एयर प्रेशर में, जो हमारी एयर है वो उतना ही तेज़ मूव करना शुरू कर देगी। बट हाउ आर द प्रेशर डिफरेंसेस क्रिएटेड इन नेचर, बट हमारी नेचर में एयर प्रेशर कैसे क्रिएट होते हैं। इज़ द डिफरेंस इन टेम्परेचर इन्वॉल्व, के टेम्परेचर भी इसमें इस डिफरेंस में इन्वॉल्व होता है। द फॉलोइंग एक्टिविटीज़ विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड दिस। अब इन एक्टिविटीज़ से आपको इसके बारे में पता चलेगा। नेक्स्ट पॉइंट है, एयर एक्सपेंड्स ऑन हीटिंग। एयर है वो हीट होने पे, गर्म होने पे क्या करती है, एक्सपेंड होती है, फैलती है। तो शुरू कर दे। टेक अ बॉइलिंग ट्यूब, एक आपको उबलती हुई ट्यूब लेनी है। स्ट्रेच अ बलून टाइटली ओवर द नेक ऑफ द ट्यूब, ये आपने जैसे ये ट्यूब थी बिल्कुल गर्म, इस पर आपने एक बलून लगा दिया, इसके मुंह पे बलून लगा दिया। यू कैन यूज़ अ टेप टू मेक इट टाइट। अब आप इसके मुंह पे यहाँ पे जहाँ पे आपने बलून लगाया है उस पर वहाँ पे आप टेप भी लगा सकते हो जिससे बलून टाइट हो जाए और निकले नहीं। पोर सम हॉट वाटर इनटू अ बीकर। अब आपको क्या करना है, ये बीकर में गर्म पानी डालना है। बीकर में गर्म पानी डालोगे तो क्या होगा, इंसर्ट द बॉइलिंग ट्यूब विद द बलून इन द हॉट वाटर। अब आपको ये आपने बलून रखा, हॉट बीकर लिया, इसमें हॉट वाटर डाला। अब आपने जिस ट्यूब पे बलून लगाया था वो ट्यूब आपको इसमें रख देनी है, इस बीकर के अंदर। ऑब्जर्व फॉर 2-3 मिनट्स फॉर एनी चेंज इन शेप ऑफ द बलून। अब आप 2-3 मिनट वेट करो कि बलून की शेप में कोई चेंज होता है क्या। टेक द ट्यूब आउट, अब ट्यूब को बाहर निकाल लो। लेट इट कूल डाउन
टू द रूम टेम्परेचर, अब इसे ठंडा होने दो रूम टेम्परेचर पे। टेक सम आइस कोल्ड वाटर इन अनदर बीकर, अब आपको क्या करना है, एक दूसरा बीकर लेना है, उसमें बिल्कुल ठंडा पानी डाल देना है। अब एंड प्लेस द ट्यूब विद द बलून इन कोल्ड वाटर फॉर 2-3 मिनट्स, आपने पहले तो गर्म पानी में रखा था, अब इसको बिल्कुल ठंडे पानी में रखना है। ऑब्जर्व द चेंज इन द शेप ऑफ बलून, अब आप इसकी शेप, बलून की शेप को आपको ऑब्जर्व करना है। थिंक एंड ट्राई टू आंसर व्हाट मेक द बलून इन्फ्लेटेड व्हेन द बॉइलिंग ट्यूब इज प्लेस्ड इन हॉट वाटर, जब आपने गर्म पानी में जब आपने ट्यूब को रखा था तो बलून फूला क्यों था, इन्फ्लेटेड क्यों हुआ था। एंड वाई इज़ द सेम बलून डिफ्लेटेड व्हेन द ट्यूब इज़ केप्ट इन कोल्ड वाटर, और जब हमने ठंडे पानी में बलून को रखा तो वो सिकुड़ क्यों गया बलून, जब ठंडे पानी में ट्यूब को रखा तो वो सिकुड़ गया, और जब गर्म पानी में रखा तो वो इन्फ्लेट हो गया था, फूल गया था, तो ऐसा क्यों हुआ। कैन वी इन्फर फ्रॉम द फर्स्ट ऑब्जर्वेशन दैट एयर एक्सपेंड्स ऑन हीटिंग, क्या हम इससे ये कह सकते हैं कि जो एयर होती है वो हीट होने पे, गर्म होने पे एक्सपेंड होती है। कैन यू नाउ स्टेट व्हाट हैपन टू द एयर इन द बॉइलिंग ट्यूब व्हेन इट कूल डाउन, तो क्या आप अब बता सकते हो कि जब वो बॉइलिंग ट्यूब को हमने ठंडे पानी में रखा था तो एयर के साथ क्या हुआ होगा, एयर एक्सपेंड हुई होगी या फिर कॉन्ट्रैक्ट हुई होगी। द नेक्स्ट एक्टिविटी इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, दिस विल मेक यू अंडरस्टैंड मोर अबाउट हॉट एयर, इसके बारे में आप, इस एक्टिविटी से आपको हॉट एयर के बारे में पता चलेगा। क्या करना है आपको, टेक 2 पेपर बैग्स एंड एम्प्टी पेपर कप ऑफ द सेम साइज़, आपको क्या लेने हैं, 2 पेपर बैग्स लेने हैं और खाली पेपर के कप लेने हैं सेम साइज़ के। हैंग द 2 बैग्स इन द इन्वर्टेड पोजिशन ऑन द एंड साइड ऑफ मेटल और वुडन स्टिक, आपको एक स्टिक लेनी है, इसमें आपको वो दोनों पेपर बैग्स को लटका देना है, इनका खुला हुआ मुंह नीचे की तरफ होना चाहिए। ओके, अब टाई अ पीस ऑफ थ्रेड इन द मिडल ऑफ द स्टिक, अब आपको ये जो आपने स्टिक ली है इसके बीच में आपको एक थ्रेड बांध देना है इसके बैलेंस के लिए, जिससे ये बैलेंस होती रहे, इधर उधर ना हिले। पुट अ बर्निंग कैंडल बिलो वन ऑफ द बैग एज शोन इन द फिगर, अब आपको एक बैग के नीचे एक जलती हुई कैंडल लगा देनी है। ऑब्जर्व वॉट हैपन्स, अब बताओ क्या होता है। वॉट इज़ द बैलेंस ऑफ द वाई इज़ द बैलेंस ऑफ द बैग डिस्टर्ब, अब आप बताओ कि इसको जो बैग का जो बैलेंस था ये डिस्टर्ब क्यों हुआ, ऊंचा नीचा क्यों हुआ। डज दिस एक्टिविटी इंडिकेट दैट, कैसे एक्टिविटी से आप बता सकते हो दैट वार्म एयर राइजेज अप, कि जो गर्म हवा है वो ऊपर उठती है। एज द वार्म एयर राइजेज अप, क्योंकि गर्म हवा ऊपर उठती है, इट पुशेज द बैग अबव द कैंडल, तो ये गर्म हवा ऊपर उठती है तो क्या करती है, वो बैग को ऊपर की तरफ पुश करती है कैंडल से, तो इसलिए उसका बैलेंस खराब हो जाता है। डज द डिस्टर्बेंस ऑफ बैलेंस सजेस्ट दैट वार्म एयर इज़ लाइटर देन द कोल्ड एयर, तो इससे क्या हम ये भी बता सकते हैं कि जो गर्म हवा होती है वो ठंडी हवा से हल्की होती है। बिल्कुल। कैन यू नाउ एक्सप्लेन वाई स्मोक ऑलवेज राइजेज अब, तो आप अब तो बता सकते हो ना कि जो धुआं होता है वो हमेशा ऊपर की तरफ क्यों उठता है। क्यों उठता है, क्योंकि जो हॉट एयर होती है वो वेट में लाइट होती है, कोल्ड एयर से वेट में हल्की होती है और वो ऊपर की तरफ उठती है। Also, it is important to remember that on heating the air expands and occupies more space. और इसके बाद हमें एक चीज़ और याद रखने की है, क्या कि जो गर्म एयर होती है, एयर को गर्म करने पे क्या होती है, वो फैलती है और ज़्यादा जगह घेरती है। When the same thing occupies more space, जब एक ही चीज़ बहुत सारी जगह, अगर आप जैसे आपने 1 किलो वेट आपने एक साथ रख दिया तो वो ज़्यादा भारी लगेगा, लेकिन आपने अलग अलग फैला के रख दिया तो वो बढ़ जाएगा उसका वेट। सेम हवा के साथ ऐसा होता है कि जब अगर आप सेम वेट की चीज़ को आप फैला दोगे तो वो हल्की हो जाएगी। हवा भी अगर गर्म जब हो जाती है तब ऊपर की तरफ उठती है और वो फैलती है तो उसका वेट डिवाइड हो जाता है और वो हल्की होने लगती है। इट बिकम लाइटर, ये हल्की हो जाती है। द वार्म एयर इज़, गर्म हवा, लाइटर देन द कोल्ड एयर, वो ठंडी हवा से हल्की होती है। दैट इज़ द रीज़न दैट द स्मोक गोज़ अप, इसी वजह से जो स्मोक है वो ऊपर की तरफ उठता है। अब इसका बाकी का चैप्टर हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। टिल देन गुड बाय, हैव अ नाइस डे।